الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا آج ربیع الاول کی 13 تاریخ ہے اور دسمبر کی 25 ایک عید عیسائیوں کی گزری اور ایک تو اسی عید کے بارے میں کچھ روشنی ڈالوں گا کہ اسلام میں عیدیں کتنی ہیں اور اہل بدعت نے کتنی بنا لی ہیں ان کے دلائل کیا ہیں اس کے جوابات کیا ہیں مختصر زیادہ گہرائی میں نہیں جاؤں گا کیونکہ گل ویلے دی دے پھل موسم دا بار بار مثال سناتا رہتا ہوں بات مختصر ہو جامع ہو دلائل مختصر ہو جامع ہو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین دیا جسے اسلام کہا جاتا ہے یہ دین عملی زندگی سکھاتا ہے انسان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ پوچھا گیا کہ دین کیا ہے آپ نے فرمایا الدین هو النصیحة دین بھلائی کا نام ہے خیر خواہی کا نام ہے پوچھا کس کے لیے فرمایا اللہ کے لیے اس کے رسول کے لیے اور عام مسلمانوں کے لیے یعنی اللہ کے بھی حقوق ادا ہوں اس کے رسول کے بھی حقوق ادا ہوں اور عام مسلمانوں کی بھی حقوق ادا ہوں اور اگر کبھی کوئی حق تلفی ہو جائے تو اللہ نے پھر توبہ کا دروازہ رکھا ہے اللہ کے حقوق کیا ہیں اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں ہم پہ فرض کی ہیں ہم ان کو پورا کریں پانچ نمازیں فرض کی ہیں پانچوں وقت نماز ادا کریں رمضان کے روزے فرض کیے روزے رکھیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حق کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق یہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھا جائے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلاۃ بھی پڑھو اور سلام بھی صلاۃ اور سلام میں فرق یہ ہے کہ سلام کہتے ہیں سلامتی کو یعنی ہر قسم کے عیب سے عذاب سے سلامتی مصیبتوں سے سلامتی اور درود کا مطلب ہے خصوصی رحمت عام رحمت سے بھی بڑے درجے کی رحمت تو ہمیں حکم ہے کہ یہ نبی کے لیے دعا پڑھا کرو دعا مانگا کرو اس میں حکمت یہ ہے کہ جب تم نبی کے لیے اللہ سے دعا مانگو گے تو تمہارا یہ عقیدہ درست ہو جائے گا کہ نبی بھی اللہ کی رحمت کے محتاج ہے اور نبی سے مانگنے کا حرام ہونا یہ تمہارے دماغوں میں دل دماغ میں اچھی طرح یہ بات پیوست ہو جائے گی اتر جائے گی کہ جب نبی کے لیے بھی اللہ سے مانگا جاتا ہے تو اپنے لیے نبی سے کہاں ہم مانگ سکتے ہیں سمجھ رہے ہیں بات کو درود شریف دعا ہے جو کس سے کی جاتی ہے اللہ سے کس کے لیے کی جاتی ہے نبی کے لیے کی جاتی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خواہش تھی کہ میری امت میرے لیے اللہ سے دعا مانگا کرے رحمت کی دعا مانگا کرے تبھی آپ نے فرمایا جس شخص نے میرے لیے اللہ سے رحمت کی دعا مانگی اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل کرے گا تو یہ نبی نے کیوں فرمایا تاکہ لوگ اللہ سے دعا مانگیں میرے لیے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھتے تھے کہ میں اللہ کی رحمت کا محتاج ہوں تو درود شریف پڑھنے سے توحید کا عقیدہ اور مضبوط ہو جاتا ہے اور مضبوط تو اللہ کے رسول سے خیر خواہی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے درود پڑھا جائے اللہ کے رسول کی خیر خواہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کیا جائے
अल्लाह के रसूल से खैरख्वाही है कि आपकी तारीफ में मुबालगा ना किया जाए। मुबालगे का मतलब ऐसी तारीफ कि अल्लाह उसके रसूल में फ़र्क ही ख़त्म हो जाए, ये गुलू है। एक सहाबी आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, बहुत ज़्यादा तारीफ की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़बनाक हुए और फरमाया कि मुझे यूं कहा करो, अब्दुल्लाही व रसूलुहु, मैं अल्लाह का बंदा हूँ और उसका रसूल हूँ। अलबत्ता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो तारीफ़ें जो कुरान मजीद ने की हैं, जिसके आप अहल हैं, वो तारीफ़ें ज़रूर करनी चाहिए। लेकिन आजकल के जलसों में, नातों में उन तारीफ़ों को हाईलाइट नहीं किया जाता। वो सिफात जो वाकईतन कुरान और सुन्नत से साबित हैं और उनमें हमारे लिए सबक भी है। खैर, ये एक अलग मौजू है। तो अल्लाह उसके रसूल से खैरख्वाही का मतलब, और तीसरी चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो क्या है, आम मुसलमानों से खैरख्वाही। आम मुसलमानों से खैरख्वाही में फिर दर्जात हैं। सबसे पहले आपके रिश्तेदार हैं, आप उनका हक अदा कर रहे हो कि नहीं कर रहे, वालिदैन हैं, रिश्तेदार हैं, फिर पड़ोसी हैं, फिर आपके साथ दफ्तरों में काम करने वाले उनके साथ कैसा सलूक है, फिर अपने जिनके आप मुलाजिम हैं, क्या उनको काम आप पूरा करके दे रहे हैं, तनख्वाह पूरी लेते हैं तो काम पूरा करके दे रहे हैं मुलाजमीन। ये सारी चीज़ें हैं एक जो मुआशरे में रहना सिखाती हैं इंसान, ये है असल दीन। फिर हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म पर दो ईदें भी दी, क्योंकि हर कौम का एक त्यौहार हुआ करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएं, लिकुल्लि कौमिन ईदुन, हर कौम के लिए एक ईद का दिन होता है। वलना ईदान, और हमारे लिए कितने हैं, दो। तो देखो भाई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर कौम के लिए एक ईद, और हमारे लिए ईसाइयों की क्रिसमस कितनी होती है, एक। यहूदियों का एक त्यौहार, हिंदुओं का एक त्यौहार, मुसलमानों के दो। अब उसमें तीसरे की एडिशन की ज़रूरत नहीं। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हमें नमाज़ें कितनी दी गई, पाँच। अगर कोई कहे नमाज़ें छः हैं, तो बताओ ये दीन में इजाफा हो गया कि नहीं हो गया। अल्लाह के नबी पाँच दे के गए, आपने छठी भी बढ़ा दी है भाई। पाँच ईदें दी हैं या छः दी हैं, पाँच नमाज़ें दी हैं या छः, पाँच नमाज़ें। अब इमाम साहब ने इशराक के वक्त भी जमात से नमाज शुरू कर दी, एक रकत में हमें कितने सजदे दिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, दो सजदे। अब हम कह नहीं, नबी ने दो दिए, हम तीसरा भी मनाएंगे, तो ये अच्छा काम होगा, बुरा काम होगा? किसी पे तंज मकसद नहीं है। बहुत से लोग नबी के इश्क और मोहब्बत में कर रहे हैं, लेकिन याद रखो ये इश्क और मोहब्बत खुदा की कसम क़यामत के दिन गले पड़ जाएगा, गले पड़ जाएगा। ये इश्क और मोहब्बत में हुदूद से तजावुज़ मत करो। ईसाइयों ने हजरत ईसा से इश्क में तजावुज़ किया, जहन्नम की आग के मुस्तहिक ठहरे, जहन्नम की आग के। ईसाई हजरत ईसा से मोहब्बत करते हैं, इसमें कोई शुबा नहीं है। मुझसे बहुत से लोग कहते हैं कि आजकल के बिदती नबी से मोहब्बत नहीं करते, मैंने कहा करते हैं, ये गलत है, मुमकिन है आपसे ज़्यादा करते हो, मगर ये मोहब्बत क़यामत के दिन कबूल नहीं होगी। मोहब्बत करने के आदाब हैं। क्या ईसाई हजरत ईसा से मोहब्बत नहीं करते, यकीनन करते हैं, मगर ये मोहब्बत मकबूल नहीं है, क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ों को देखकर ईसाई ये समझे कि हजरत ईसा के पास भी खुदाई ताकतें हैं। हालांकि मौजज़ा अल्लाह की ताकत की दलील होती है, पैगंबर की ताकत की दलील नहीं होती। मौजज़ा तो अल्लाह जाहिर करते हैं, हाथ पैगंबर का होता है। मौजज़े में पैगंबर के इरादे तसर्रुफ का कतान कोई दखल नहीं होता। जो ये समझता है कि मौजज़ा पैगंबर के इरादे और पैगंबर ने अपनी कुव्वत से किया है, वो इस्लाम से खारिज है, क्योंकि पैगंबरों को असबाब से हट के कुछ भी करने की ताकत नहीं होती, और ना अल्लाह ये ताकत पैगंबरों को देते हैं। अब अफसोस इस पर होता है, लोग इन बातों को भी इख्तलाफी बातें कहते हैं। भाई ये तो कलमे का हिस्सा है। मैं एक छोटा सा वाकया सुनाता हूँ, कई बार पहले भी सुनाया है, ये मेरे बयान की तमहीद समझ लें आप जो ये वाकया बता रहा हूँ। लोग कहते नहीं उधर जाओ, वो चैनल वालों के पास जाओ, वो अपनी तरफ घसीट रहा है, इधर वाइट वालों के पास आओ ये अपनी तरफ घसीट रहे हैं, ये क्या है, मौलवी लड़ा रहे हैं आपस में। मेरे भाई, मौलवी लोग लड़ा रहे हैं
बाज लड़ा रहे होते हैं और बाज उस लड़ाई में बचाव का काम कर रहे होते हैं। बाज दफा बचाव करने वाले को भी फड्डेबाज कह दिया जाता है। हजरत मुफ्ती शफी साहब रहिमहुल्लाह ताला से किसी ने कहा कि ये मौलवी लोग अपने आप को दीन का ठेकेदार क्यों समझते हैं, दीन का ठेकेदार क्यों समझते हैं कि हमसे पूछो, हम जो कह रहे हैं वो सही है। उन्होंने फरमाया, ठेकेदार नहीं चौकीदार। ठेकेदार में और चौकीदार में फर्क है। ठेकेदार वो होता है जिसने ठेका लिया हुआ, उसकी मर्जी से होगा। चौकीदार वो होता है कि होगा अल्लाह की मर्जी से, लेकिन ये चौकीदारी कर रहा है कि गलत चीज को आने नहीं देना अंदर। उलमा की दो किस्में होती हैं, उलमाए सू और उलमाए हक। उलमाए सू कुरान में उनका भी जिक्र है, उलमाए हक कुरान में उनका भी जिक्र है। जो उलमा के दो ग्रुपों का इनकार कर दे तो वो कुरान का मुनकिर है। हर दौर में अहले हक भी रहेंगे और गुमराह भी रहेंगे। तो उलमाए सू का काम तो है दीन में उल्टी सीधी चीजें दाखिल करना। जैसे कंपनी में कोई या डिफेंस का कोई इदारा है, फौज का हसास इदारा है, उसमें हर एक को घुसने की इजाजत नहीं होती। उसमें कुछ एजेंसी के लोग होते हैं, कुछ चौकीदार होते हैं, वो कार्ड चेक करते हैं, हाँ भाई ये आ सकता है, ये नहीं आ सकता। कोई कैसा सूट बूट पहुंच के पहन के, कितनी अच्छी कोट और टाई, बल्कि फौजी वर्दी पहन के पहुंच जाए डिफेंस के एरिए में, चौकीदार जो होगा ना वो देखेगा कि इसके पास फौज का कार्ड है या नहीं। वो वर्दी को नहीं देखेगा, वो उसकी टोपी और उसके जूतों को नहीं देखे। वो कहेगा कि जितने भी दहशतगर्दी की कार्रवाइयां होती हैं वो दहशतगर्द वही लिबास इस्तेमाल करते हैं। लिबास नहीं चलेगा, लिबास के साथ साथ कार्ड भी होगा, अंगूठा लगाया जाएगा, देखा जाएगा ये अंगूठा मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो मेरे भाई, उलमा की कोशिश ये होती है कि इस्लाम कामिल दीन है। अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, अल्लाह ने फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आज के दिन हमने अपना दीन मुकम्मल कर दिया। अब इसमें कुछ भी नहीं इजाफा होगा, ना कमी हो सकती है ना इजाफा हो सकता है। अब अगर कोई दूसरी चीज उसमें आएगी तो ये जिम्मेदारी भाई किसकी है? ये पुलिस की जिम्मेदारी है भाई, ये पुलिस की जिम्मेदारी है, ये हुकूमत की जिम्मेदारी। हुकूमत तो बेचारी फारिग होती है, उसको थोड़ी पता होता है इल्म का, दीन का। हुकूमत तो खुद उलमा से पूछती है, और हुकूमत की तो जिम्मेदारी है कि वो खुद उलमा से पूछ के चले। हर दौर में मुसलमान हुक्मरान उलमा से पूछ के चला करते थे। तो उलमा दीन के ठेकेदार ना सही, चौकीदार तो होंगे ना भाई। तो हमें चौकीदार, हम आलिम तो नहीं है लेकिन लोगों ने बनाया हुआ है। लोग कहते हैं हमारे बड़े बड़ों ने बिठाया हुआ है। अंधों में काना राजा, लोग मुझसे पूछते हैं भाई आप मुफ्ती हैं, तो मैं कहता हूं अंधों में काना राजा वाला मुफ्ती हूं। अपने आप को किसी को उसी के मुंह से ना मुफ्ती कहलवाया करो, ये अजीब सा लफ्ज लगता है। किसी से आप पूछ रहे हैं आप नेक हैं, तो वो कहेगा कि मैं नेक हूं, और अगर वो कह दे मैं नेक नहीं हूं तो सारी दुनिया में ढंडो, वो खुद कह रहे थे मैं नेक नहीं हूं। तो ये अहमकाना किस्म के सवालात होते हैं, फोन करके पूछना कि आप मुफ्ती हैं, आप बुजुर्ग हैं, ये बेवकूफाना सवाल होते हैं। आपको अगर इत्मीनान है कि ये मुफ्ती हैं तो पूछ लो, नहीं है तो फिर किसी और से पूछ लो भाई, हमसे ही क्यों पूछवा रहे हो। अगर आपको पता है कि ये मुफ्ती हैं, आपने तहकीक कर ली है, तो आप फिर इनसे ना पूछें। फिर आप कहें भाई आप अगर कहें भी ना कि मुफ्ती नहीं है तो हमारे लिए आप ही मुफ्ती हैं, आप बताएं हमें। अगर किसी बुजुर्ग से पूछा कि आप नेक हैं बुजुर्ग हैं, वो जवाब में कह दें कि हाँ मैं बुजुर्ग हूं, तो ये कैसे बुजुर्ग हैं कि जो अपने आप को खुद बुजुर्ग कह रहे हैं। और अगर वो कह देंगे मैं बुजुर्ग नहीं हूं, तो आप कहेंगे ये तो खुद ही कह रहे हैं मैं नहीं हूं। तो इसका तरीका क्या है? लोगों से पूछें कि ये बुजुर्ग हैं या नहीं है, तहकीक करें। अगर साबित हो जाए तो वो 100 दफा अपने आप को कहेंगे मैं बुजुर्ग नहीं हूं, आप कहेंगे आपकी तवाजो है, जर्रा नवाजी है, आप हैं। ये कुछ उसूल और आदाब होते हैं। तो उलमा की जिम्मेदारी मेरे भाई क्या है? चौकीदारी करना, कोई गलत चीज अंदर घुसने ना देना। तो ये जिम्मेदारी उलमा कयामत तक अदा करते रहेंगे। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूं मेरे भाई कि मुसलमानों को अल्लाह ने ईदें कितनी दी हैं? सही हदीस है, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लिकुल्लि कौमिन ईदुन वलना ईदान, हर कौम के लिए एक ईद का दिन होता है और हमारे लिए दो ईद। ये बड़ी ईदों की बात हो रही है, एक छोटी ईद होती है जो हर हफ्ते घूम के आती है, वो छोटी ईद कौन सी है? जुमे का दिन, वो छोटी ईद है।
इसको भी हदीस में ईद का दिन करार दिया गया जुमे के दिन को, लेकिन बड़ी नहीं है ये, छोटी है ये, क्योंकि बार बार घूम के आ रही है। ये छोटी ईदें भी अल्लाह ने हर कौम को अता की है, हर कौम, जितनी आसमानी किताबों वाली कौमें हैं। सबसे पहले कौम थी यहूदी, उसे जो छोटी ईद मिली वो कौन सी बताओ भाई? मुंह से बोलेंगे तो बात आगे चलेगी, ये डिजिटल सिस्टम के तहत बयान नहीं हो रहा, मुंह से बोले ताकि सबक याद। यहूदियों को कौन सी मिली? हफ्ते का दिन। आज भी यहूदी हफ्ते को छुट्टी मनाते हैं, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर जब तबाह हुआ है ना तो हफ्ते का दिन था, कोई भी यहूदी उसमें नहीं था। इससे भी बाज़ लोग कहते हैं कि कुछ चक्कर है, हफ्ते का दिन क्यों रखा गया। और यहूदियों के बाद कौन सी कौम आई? ईसाई कौम आई। यहूदियों के बाद इतना तो पता है ना, ईसाई। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम थी यहूदी, फिर अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तकरीबन 700 साल पहले भेजा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले ईसाई कहलाते हैं। हफ्ते के बाद कौन सा दिन आता है? इतवार। तो ईसाइयों को कौन सा दिन मिला? इतवार का दिन। ये दिन रिपीट होता है। उसके बाद हम आए तो हमारा कौन सा होना चाहिए था भाई इस तरतीब के लिहाज से? है भाई पीर का दिन। लेकिन पीर का दिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौमे विलादत है। आई बात समझ में? तो यौमे विलादत का तकाजा भी था कि हमें पीर का दिन मिलता, और इस तरतीब का तकाजा भी था कि हमें पीर का दिन मिलता। इसके बावजूद अल्लाह ने तरतीब उलट दी, रिवर्स गियर हो गया बिल्कुल। पीर के बजाय हम कहां चले गए? पीछे चले गए जुम्मे के दिन। शायद इसमें यह हिकमत थी कि नबी का यौमे विलादत को ईद ना समझो। आई बात समझ में? लोग ये कह सकते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश चूंकि पीर के दिन हुई है इसलिए हमारा जुमा पीर के दिन हुआ करेगा। मना कर दिया, इस्लाम किसी के दिन मनाने की इजाजत नहीं देता। यौमे विलादत मनाना ये सालगिरह है। देखो मैं, अच्छा ये पहले एक बात मुकम्मल कर लूं फिर आगे चलता हूं। दूसरी बात ये कि आप, बाज़ लोग ये कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीर का दिन मनाया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर के दिन रोजा रखते थे, ये दलील भी देते हैं बाज़ लोग। सही बुखारी की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर और जुमेरात का रोजा रखते थे। पीर का रोजा रखते थे तो पूछा गया, फरमाया ये मेरी विलादत का दिन है इसलिए रोजा रखता हूं। तो बाज लोग ये कहते हैं कि देखो नबी ने अपने विलादत का दिन मना लिया ना, आ रही है मौलवी साहब की बात? 10-15 मिनट तक तो सबके समझ में आती है, उसके बाद सब आहिस्ता आहिस्ता सोना, सिग्नल गायब होना शुरू हो जाते हैं। तो सिग्नल जरा पूरी तवज्जो के साथ बहाल रखें अपने। वो कहते हैं, बाज लोग ये कहते हैं कि पीर का दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मनाया है तभी तो रोजा रखा, ये मनाना ही तो है। इसका जवाब सुने, किसी भी दिन को सेलिब्रेट करना या मनाना रोजा रख के नहीं होता। सेलिब्रेट करना या मनाना ये हमेशा खाने पीने से होता है। आज तक दुनिया की कोई ऐसी कौम नहीं गुजरी जो रोजा रख के खुशी मना रही हो, ना मुसलमानों में ऐसा होता है ना यहूदियों में। किसी भी खुशी के मौके पर, देखो भाई आपके बेटे की विलादत हुई, खुशी है ना, रोजा रखते हो या बकरे काटते हो, खाते पीते हो या खाते भी हो खिलाते भी हो। और हदीस में है कि बकरे काटो, दुम्बे काटो, गाय काटो, अकीका करो, खुशी का मौके है तो हम क्या करते हैं उसमें? उसको सेलिब्रेट करते हैं, मुबारकबाद, भाई मुबारक हो आपके बेटा पैदा हुआ, लड़की पैदा हुई है, एक बकरा एक दुम्बा। ये बताने के लिए कि लड़की भी खुशी की चीज है। ठीक है लड़के में ज्यादा होती है लेकिन लड़की में भी खुशी होनी चाहिए। लड़की मनहूस नहीं है, रो नहीं उस पर, खुशी है तभी तो एक दुम्बे का हुक्म है। ये बताने के लिए, ठीक है बेटा होता तो दुगनी खुशी होती लेकिन बेटी से भी खुशी होनी चाहिए। लोगों को खिलाओ खाना। आजकल क्योंकि हिंदू ज्यादा मुआशरे हैं ना हमारा, हिंदुओं में बहुत रहे हैं तो इसलिए सारे काम हिंदुओं वाले कर रहे हैं, रो रहे होते हैं ऊपर से। तो अल्लाह ताला जब कोई कौम अल्लाह की किसी नेमत पे नाकदरी करती है तो अल्लाह ताला उसकी रेशो बढ़ा देते हैं। आजकल क्या हो रहा है कि लोग नस्ल को रोक रहे हैं,
कि हमसे बच्चे पलते नहीं है, उसका नतीजा निकला अल्लाह बेटियां देना शुरू करते हैं धड़ाधड़ा, बेटे की लालच में बेटियां पैदा करो, ठीक है ना। तो ये अल्लाह की तरफ से अजाब आता है, इसलिए लड़कियों का ग्रोथ रेशो बहुत बढ़ गया है। अगर मामला अल्लाह पे छोड़ दो, जितनी अल्लाह ने देनी है, जितने बेटे दे जितनी बेटियां दे, मैं उसकी तकदीर पे राजी हूं, वो खिलाने वाला पालने वाला वो है, तो ग्रोथ रेशो खुद बहुत एतदाल पे कायम हो जाएगा। तो बच्चा पैदा होता है, हम क्या करते हैं भाई, मिठाई की बातें होती हैं। ऐसा नहीं होता कि आप कहत की बातें शुरू कर दें। शादी होती है, वलीमा होता है, तो उसमें क्या है, रोजा रखते हैं, है भाई। कोई आपसे कहे मेरी शादी हुई है, आप फौरन मिठाई की बात करते हो कि नहीं करते? भाई हां हूं करोगे तो बात करूंगा, मुझे फिर मेरे से तवज्जो से सुनेंगे तो बात होगी, वरना मैं कोई प्रोग्राम या लेक्चर पेश करने के लिए नहीं आता यहां पे। तो ऐसा नहीं होता कि जैसे यूनिवर्सिटियों में होता ना, एक घंटे के इतने पैसे मिलते हैं, तो प्रोफेसर साहब लेक्चर डिलीवर करके चले जाते हैं, उनको पैसे मिल जाते हैं, मुझे पैसे नहीं मिलते इस अलग से कोई इस तकरीर के। इसलिए बात सुनेंगे समझेंगे तो बात करूंगा, नहीं करेंगे तो फिर मैं एक पेपर दे दूंगा, उसको घर बैठ के पढ़ लिएगा आप लोग। तो सेलिब्रेट करना ये खुशी के मौके पर होता है, और सेलिब्रेट करने का तरीके में मिठाई, खाना, केक, ये सब बातें होती हैं। हम लोग के यहाँ मिठाई का रिवाज है, गोरों के यहाँ केक पेस्ट्रियों का रिवाज है, क्योंकि वो गोरे हैं, बहरहाल जाहिर है वो हमारी तरह थोड़ी है कि वो चाहिल मिठाई खा जलेबी खा रहे हैं। तो जलेबी अंग्रेज की समझ में आज तक आई नहीं है, इसलिए नहीं खाता वो। एक अंग्रेज जलेबी की दुकान पे खड़ा था, जलेबी उठा के घूर घूर के देख रहा है उसको। किसी ने जलेबी वाले ने पूछा क्या देख रहा है भाई, लेना है? ले कह रहा है मैं ये देख रहा हूँ, इसके ये पाइप है घुमा हुआ, दोनों तरफ से ये पाइप का मुंह बंद है, इसमें शीरा घुसाया कहां से है? इस पाइप का मुंह दोनों तरफ से बंद है, इसके अंदर शीरा घुसाया कहां से? उसने कहा खाना है खा, ये हम लोग ये रिसर्च नहीं करते, हम खाते हैं बस। तो उनकी आदत है ना हर चीज में तहकीक करने की। तो सेलिब्रेट जब भी किया जाता है, मुबारकबाद जब भी दी जाती है, खाने पीने की बातें होती हैं, मिठाई की बातें, बिरयानी की बातें, हो जाए भाई एक बोतल हो जाए, मैच जीते आप, तो लोग कहते ना यार फिर हो जाए कोल्ड ड्रिंक, ये नहीं कि यार ऐसा करो रात का खाना भी नागा कर दो। तो आपकी शादी हुई, वलीमा है, उसमें आप रोजा रखवाते हैं लोगों से, ये खिलाते हैं, तो आप खुशी में कभी भी ये नहीं होता कि खाने का टाइम हो और खाना छोड़ दें आप खुशी में, बल्कि डबल खाते हैं। बोलते आज तो खुशी में मैं तीन पराठे खा गया, पता ही नहीं चला मुझे, कहते हैं ना। तो अजीब बात है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा ईद के दिन देखो, ईद में इस्लाम में जो ईदें हैं, ईद उल फितर, ईद उल अजहा, इसमें रोजा रखना हराम करार दे दिया, हराम, शैतान रोजा रखता है। क्यों? इसलिए कि अगर आप इस दिन रोजा रखेंगे तो सेलिब्रेट नहीं कर सकते इसको, फिर वो ईद नहीं रहेगी, वो खुशी मनाना का अंसर खत्म हो जाएगा, उसको मना नहीं सकते फिर आप उसको। तो इसलिए ईद के दिन, क्योंकि अल्लाह ने आपको एक खुशी मनाने का त्यौहार दिया, आप रोजा रखेंगे इसका मतलब है आप अल्लाह के त्यौहार पर राजी नहीं है। बकरीद में तो ईद का दिन तो एक है, लेकिन रोजा 13 ज़िलहिज्जा तक हराम कर दिया, 10, 11, 12, 13 क्यों हराम कर दिया? इसलिए कि सेलिब्रेट करने के लिए आपको चौथे दिन भी खाना पड़ता है, बाज दफा गोश्त काटा है आपने, तो अय्याम उज़हिया तो 3 दिन है कुर्बानी के, लेकिन वो 3 दिनों में इतना गोश्त होता है कि चौथा दिन भी वो जितना भी सदका कर लो कुछ ना कुछ चौथे दिन भी चलता है। तो हालांकि चौथा दिन ईद का नहीं है, मगर उस दिन भी रोजा हराम, कि भाई सेलिब्रेट करते करते उसकी कुछ आसार भी तो बाकी रहेंगे ना, उन आसार की भी रियायत की है। तो ये बार बार बताया जा रहा है कि खुशी का दिन खाने का होता है। इस्लाम में जहां भी खुशी की बात है खाने की बात है, जहां भी खुशी की चीज खाने की बात आएगी लाजमी। तो अब ये देखो मेरे भाई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीर के दिन रोजा रख के बता दिया कि आप इस दिन को सेलिब्रेट नहीं कर सकते, इसको मनाना नहीं है, बल्कि मनाने का ऑपोजिट है। एक तो होता है ना नॉर्मल हालत में हो इंसान, तो वो तो हम ना मनाना कहेंगे ना ना मनाना कहेंगे, क्या ख्याल है भाई? आप हफ्ते के दिन खा रहे हैं पी रहे हैं, आप कह रहे हैं आज कोई दिन मना रहे हैं, कह रहे नहीं, तो क्या गम मना रहे हैं? कह रहे नहीं, गम भी नहीं मना रहा क्योंकि खा भी रहा हूं मैं।
गम में इंसान खाना छोड़ता है, खुशी में डबल खाता है। तो ना तो सेलिब्रेट किया और ना आपने सेलिब्रेट का ऑपोजिट किया, यानी जिस दिन नॉर्मल रूटीन है, और जिस दिन रोजा रख लिया इसका मतलब आप सेलिब्रेट नहीं कर रहे। मैं ये नहीं कह रहा गम मना रहे हैं आप, लेकिन ये सेलिब्रेट की ऑपोजिट हो गई, ये मनाने का क्या हो गया, उलट हो गई, ये जिद है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीर के दिन रोजा रख के ये बता दिया कि ना सिर्फ ये कि ये सेलिब्रेट नहीं करना, बल्कि ये सेलिब्रेट का उलट है ये। तो शायद ये बताने के लिए अल्लाह ताला को तो मालूम था ना कि बाद में ऐसे लोग आएंगे जो इसको सेलिब्रेट करेंगे, इसको मनाएंगे, नाचेंगे गाएंगे, और वो इस कादरी के मशहूर गाने चलेंगे। नात को मैं गाना नहीं कह रहा, मगर उनका जो स्टाइल है ना मोहतरम का, वो गानों जैसे ही स्टाइल है, तो उस स्टाइल को कह रहा हूं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दिन रोजा रख के बता दिया कि इसका इस्लाम में यौम विलादत मनाने का कोई तसव्वुर नहीं है, मनाने का कोई तसव्वुर नहीं। एक बात तो ये हो गई, दूसरी बात ये कि इस्लाम में और गैर मुस्लिमों में फर्क ये है कि इस्लाम की ईदें सुबह होती हैं और गैर मुस्लिमों की रात को होती हैं। इस्लाम ने सुबह इसलिए रखी कि रात के वक्त जब ईद मनाई जाती है, रात इंसान को गुनाहों की तरफ धकेलती है, क्योंकि चिरागा रात को हो सकता है, दिन में चिरागा मुमकिन नहीं है। आ रही है बात समझ में? दिन में आतिशबाजी मुमकिन नहीं है, क्योंकि सूरज की रोशनी हर किस्म की, हरी बत्तियों क्या, लाल बत्तियों, जो भी बत्तियों, वो सूरज की रोशनी में कोई बत्ती बत्ती नहीं रहती। और रात के वक्त बत्तियां जलती हुई नजर आती हैं। इस्लाम ने ईद उल फितर भी सुबह को दी और ईद उल अजहा भी सुबह को, यहां तक के फुकहा ने लिखा है कि ईद उल अजहा के दिन मगरिब के बाद जानवर काटना मकरूह है, क्योंकि सेलिब्रेट करना है तो दिन की रोशनी में, शायर इस्लाम का इजहार करना है तो दिन की रोशनी में। तो क्या उसूल पता चला? इस्लाम हमें कब ईद मनाने का हुक्म देता है? सुबह सुबह, जितनी ईदें हैं सुबह सुबह के टाइम पे हैं। जुमे का दिन देख लो, जुमा भी ईद है ना। अच्छा, रोजे से याद आया कि जुमा के दिन भी रसूल, क्योंकि ईद का तसव्वुर है, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी की हदीस में फरमाया, ला तख्तसु यौमल जुमुआति बिसौमिन, जुमे का दिन रोजे के साथ खास मत करो। क्योंकि बाज ये हो सकता था कि जुमे का दिन बड़ा दिन है, तो बाज लोग ये सोच के रोजा रखेंगे कि आज जुमा है तो ज्यादा सवाब मिलेगा। आपने फरमाया नहीं, मना कर दिया। इसीलिए उलमा कहते हैं कि खास जुमे के दिन को बुनियाद बना के रोजा रखना जायज नहीं है। लेकिन चूंकि ये छोटी ईद है, इसलिए रोजा हराम नहीं बल्कि मकरूह है, क्योंकि बड़ी ईद में तो हराम है और जुमे के दिन क्या है, मकरूह है। हां, अगर किसी का पहले से रोजा रखता आ रहा है, जैसे अय्याम 20 के रोजे रखता है कोई, उसमें जुमा आ गया तो एक अलग बात है, वो अय्याम 20 के रोजों रोजे कहलाएंगे, जुमे का रोजा नहीं कहलाएगा। या किसी की छुट्टी जुमे को होती है, उसको रोजा जुमे के दिन आसान लगता है, इसलिए रख रहा है, वो जुमे की वजह से नहीं रख रहा बल्कि वो इसलिए कि मेरी छुट्टी है इसलिए रख रहा है, वो एक अलग चीज है। स्पेशल जुमे को बुनियाद बना के रोजा रखना जायज नहीं है। इससे भी पता चलता है कि जुमे का दिन चूंकि ईद है ना, ईद, इसलिए उसमें भी रोजा रखना मना कर दिया। तो इससे पता चला कि जो ईद है उसमें रोजा नहीं हो सकता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीर के दिन रोजा रख के बता दिया कि ये ईद नहीं हो सकता, यौमे विलादत ईद नहीं हो सकता। जुमे के दिन खुतबा होता है, दो रगतें होती हैं, ईद उल फितर में भी खुतबा होता है, दो रगतें होती हैं, ईद उल अज़हा में भी खुतबा होता है, दो रगतें होती हैं। ईद की नमाज के लिए भी इज्तिमा जरूरी है, एक दो आदमी नहीं पढ़ सकते ईद की नमाज, जबकि आम जमात में एक दो आदमी भी पढ़ लेते हैं। जुमे के लिए भी इज्तिमा जरूरी है। सारी वही शर्तें हैं जुमे की जो ईद और बकरीद की शर्तें हैं। और दिन का, इसमें भी दिन का वक्त रखा गया, दोपहर को नमाज होती है, जुमे की नमाज ईशा में नहीं होती, तो सेलिब्रेट करने के लिए यह भी कब रखा गया है, दिन की रोशनी में। इसमें भी बत्तियां और चिराग और आतिशबाजी मुमकिन नहीं है, क्योंकि आतिशबाजी की जो लाइटें हैं वो दिन की रोशनी में नुमाया नहीं होती। तो अब देखो, ईसाई कब मनाते हैं, रात को। कल रात 12 बजे के बाद ईसाइयों ने मनाना शुरू कर दिया, उसमें जो उन्होंने करना था, जो भी
हिसाब किताब होता है उनका, वही जानते हैं, हम नहीं जानते उसको तो। लेकिन वो 12:30 बजे तैयार शैयार होके धो धा के नहा धो के निकल आते हैं वो सड़कों पे। इतना हमने देखा है, हमारे इलाके में कुछ ईसाई थे तो एक दिन मैंने देखा कि वो पता नहीं क्या हो रहा है, जब नहा धो के पता चला 12 बजे के बाद निकल रहे हैं सारे। तो ये खुद, क्योंकि रात का वक्त गुनाहों की तरफ ले, आतिशबाजी की तरफ लेके जाता है इंसान को, गुनाहों की तरफ लेके जाता है। इसलिए इस्लाम ने ईदें रखी हैं दिन के वक्त, सुबह सुबह उठो नहा धो के नमाज पढ़ो चलो और घर जाके खाओ पियो, बस ये ईद हो गई। जबकि जो हमारे यहाँ 12 रबीउल अव्वल मनाई जाती है उसमें असल जो जश्न मनाया जाता है वो किस वक्त, रात, क्योंकि दिन को मनाने का मजा ही नहीं है। दिन में वो ना हरी बत्तियां नजर आएंगी ना लाल बत्तियां। मनोड़ा को किसी ने बताया कि इतना जबरदस्त सजाया गया समंदर को लांच पे, खूब खूबसूरत लाइटें और ये वो, तो ये दिन में तो हो ही नहीं सकती भाई। तो ये खुद इसकी अलामत है कि ये एक बिदअत चीज है जो शरीयत के मिजाज के खिलाफ, कहीं से भी शरीयत के लिहाज से ये मैच नहीं करती है। ये तो जब है जब 12 तारीख को यौम विलादत मान लिया जाए, फर्ज कर लिया जाए तो है, फिर ये मनाना जायज नहीं है। लेकिन हकीकत ये है कि 12 तारीख यौम विलादत है ही नहीं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में आपने देखा कि सुलह हुदैबिया में जो दरख्त था ना, जिसके नीचे बैत की थी सहाबा कराम ने, 1400 सहाबा ने मौत पर बैत की थी, तो वो दरख्त बड़ा मुबारक था क्योंकि कुरान मजीद में उसका तज़किरा आया, इज़ युबायउनका तहता शजरती, अल्लाह राजी हो गया उन सहाबा से जो आपसे बैत कर रहे थे दरख्त के नीचे। अब क्या हुआ, क्योंकि वो बाद में जब कमजोर ईमान वाले लोग आए तो वो हजरत उमर ने पहले ही दरख्त कटवा दिया ताकि पूजा पाठ ना शुरू हो जाए। लेकिन अब कच्चे ईमान वाले जो होते हैं ना, जिनको इश्क का जुनून तो होता है मगर इश्क के आदाब नहीं पता होते उनको, आजकल इश्क ऐसा है जैसे एक पीर साहब थे उनमें तवाजो इतनी थी कि वो अपने जूते किसी को उठाने नहीं देते थे। पठान भाई नाराज ना हो, क्योंकि ये हमारे हजरत सुनाया करते थे और ये बताते थे कि उनके पठान मुरीद ने ऐसा किया, तो वो जब तक मैं उन बुजुर्गों ने जिनको जिनका बताया ना तो वो नाम नहीं लूंगा तो वो मजा नहीं आएगा फिर। तो हमारे उस्ताद भी हैं बहुत सारे पठान हैं, हमारे शागिर्द भी हैं, तो किसी कौम की तजहीक या मजाक उड़ाना मकसद नहीं है बल्कि ये उनके जज्बे को बयान करना मकसद है कि वो मोहब्बत ऐसे होती है। तो हजरत गंगोही ने लिखा है और हमारे हजरत रहिमहुल्लाह भी बयान करते थे कि एक पठान मुरीद थे, गांव देहात से आए थे, देहाती थे, वो देहातियों के ज्यादा आदाब वदाब नहीं पता होते, तो वो अपने पीर साहब का बहुत एहतराम करते थे। तो उन्होंने अपने पीर साहब से कहा कि हमारी मौजूदगी में आप अपने जूते नहीं उठा सकते, क्योंकि हमारे लिए ये बड़ी गैरत के खिलाफ है कि पीर साहब के जूते हमारी मौजूदगी में पीर साहब खुद उठाएं, हम उठाएंगे आपके जूते। पीर साहब कहते थे कि उनमें तवाजो इतनी थी, पहले जमाने के पीरों में कुछ तवाजो भी काफी ज्यादा हुआ करती थी, और जिनमें याद रखो जो अपने जूते उठवाते हैं उसका ये मतलब नहीं कि उनमें तवाजो नहीं है, बाज में तरबियत का उनसर गालिब होता है, लेकिन जो अपने जूते उठवा के खुश होते हैं ना तो वो मुतकब्बिर है, उससे ताल्लुक छोड़ दो। आई बात समझ में, जूते उठवा के खुश होना ये इंसान में हुब्बे जाह की दलील है। तो अब वो क्या है कि उन्होंने जूते नहीं उठाने दिए उसको, उन्होंने कहा नहीं खो हम उठाएगा। पीर साहब ने आगे बढ़ के जल्दी से अपने जूते खुद ही उठा लिए, जैसे ही उठाए हैं पठान भाई जो मुरीद हैं, पीर साहब का हाथ पकड़ के मरोड़ा और उनकी कलाई उतर गई और जूते हाथ से लिए, बोला जब तक हमारे जैसा मुरीद जिंदा है पीर साहब आप अपने चप्पल खुद नहीं उठा सकते। अबे अल्लाह के बंदे, तूने उनका अदब तो किया मगर उनका बाजू तो देख, बाजू तोड़ दिया तूने। इश्क के मुस्तफा में इतना आगे चले जाना कि मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही को नाराज कर देना, शरीयत की हुदूद और उसके जाब्तों की धजियां उड़ा देना, ये कहां से मोहब्बत है, ये कौन सी मोहब्बत है भाई। तो जुमे के दिन भी रोजा रखने को मना किया ये बताने के लिए कि ईद है। रातों को ईदें नहीं मनाई जाती इस्लाम में। इस्लाम की ईदें कब होती हैं,
دن میں ہوتی ہے. اور آخری بات یہ کہ 12 تاریخ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم ولادت ہے ہی نہیں. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں اس کی دلیل کیا ہے کہ آپ یہ کہتے ہیں 12 تاریخ یوم ولادت نہیں ہے. بھائی دلیل اس سے پوچھی جاتی ہے جو دعویٰ کرتا ہے. جو کہہ رہے ہیں کہ 12 تاریخ ہے ان سے دلیل پوچھو گے اس کی دلیل کیا ہے. آج یہی نہیں پتا ہوتا کہ دلیل. ایک آدمی آپ کے پاس آیا, ایک آدمی میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ آپ نے مولوی صاحب مجھ سے 1 لاکھ روپے لیے ہیں واپس کریں. میں کہوں بھائی میں نے نہیں لیے. وہ کہے دلیل کیا ہے کہ آپ نے نہیں لیے. ہے بھائی وہ کہے اس کی کیا دلیل ہے کہ آپ نے نہیں لیے. اب میں دلیل تلاش کر رہا ہوں. میں 4 آدمیوں کو لے آیا کہ یہ 4 آدمی کہہ رہے ہیں میں نے آپ سے نہیں لیے. تو کہہ رہے جس وقت لیے تھے اس وقت یہ 4 موجود ہی نہیں تھے. پھر میں دوسرے 4 لے کر آیا, میں چوتھے 4 لے کر. ساری زندگی دلیل سے میں یہ ثابت نہیں کر سکتا. دلیل کا اصول یہ کہ جو دعویٰ کرے گا اس سے پوچھی جائے گی دلیل. ایک آدمی میرے پاس آ کے کہتا ہے کہ آپ نے 4 لاکھ روپے لیے ہیں. میں کہتا ہوں نہیں لیے. وہ کہہ رہے لیے. میں کہتا ہوں بھائی نہیں لیے. وہ کہتا ہے لیے. میں کہتا ہوں بتاؤ پھر کیا دلیل ہے, کون گواہ ہے تمہارے پاس. میں تو اقرار نہیں کر رہا. جب میں اقرار نہیں کر رہا تو پھر گواہ لے کر آؤ. اب میرا مطالبہ درست ہوگا. حدیث میں آتا ہے البینت علی المدعی والیمین علی من انکر. جو شخص دعویٰ کرتا ہے دلیل اس کے ذمے ہوتی ہے. بہت سے لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو قضاء عمری ہے اس کی دلیل کیا ہے. کہتے ہیں نا بھائی 20-20 سال نماز نہیں پڑھی تو اب قضاء عمری پڑھنا ضروری ہے. علماء کہتے ہیں نا, چاروں مذاہب کے علماء کہتے ہیں, حنفی بھی, مالکی بھی, شافعی بھی, حنبلی بھی, سارے 1400 سال میں جتنے بڑے بڑے فقہا ہیں سب یہی کہتے ہیں کہ حتیٰ کہ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ آپ کے ذمے بہت ساری نمازیں قضا ہو گئیں تو وہ پڑھے بغیر معاف نہیں ہوں گی. اب لوگ ہمیں پوچھتے ہیں کہ فلانے پروفیسر صاحب نے بیان کیا ہے, فلانے صاحب نے, انہوں نے کہا ہے کہ قضاء عمری کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے. ہم کہتے ہیں تصور ہے. تو وہ کہتے ہیں اپنے مفتی صاحب سے پوچھو کہ اس کی کیا دلیل ہے, 20 سال کی نمازیں اگر ہو جائیں تو وہ بھی پڑھنا ضروری ہے. یہ بھی احمقانہ سوال ہے. بھائی آپ دعویٰ کر رہے ہو کہ نماز پڑھے بغیر ذمے سے ساقط ہو جاتی ہے, تو آپ نے دعویٰ کیا ہے. آپ کوئی حدیث پیش کرو کہ نمازیں جب زیادہ ہو جاتی ہیں تو بغیر پڑھے معاف ہو جاتی ہیں. آپ کے ذمے دلیل پیش کرنا, یہ الٹی کہانی چل رہی ہے. اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ اس دور میں تفقہ اور بصیرت نہیں ہے. علم ہے, علم کچھ حدیثیں پڑھ لیتے ہیں لیکن وہ دماغ میں جو گہرائی ہوتی ہے, عمق ہوتا ہے حدیث کو سمجھنا, وہ نہیں ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں بھائی ان لوگوں کو چھوڑو, ان مجتہدین کے پیچھے چلو, ائمہ اربعہ کے پیچھے چلو جن کو اللہ نے اجتہادی صلاحیتیں دی تھی, ان کے پیچھے چلو. حدیث ان کے پاس بھی ہے, ان کے پاس بھی ہے. ان کی رائے اور ان کی رائے میں جب اختلاف ہوگا تو یہ نہیں ہے کہ ان کے پاس حدیث اور وہ رائے, بلکہ حدیث کا ایک مطلب یہ بتاتے ہیں اور ایک مطلب وہ بتاتے ہیں. یہ جو مطلب بتاتے ہیں وہ غلط ہے, وہ جو مطلب بتاتے تھے وہ صحیح ہے. تو یہ دو رائے کا اختلاف ہے, اس لیے اس میں مجتہدین کی رائے کو ترجیح دینی چاہیے. تو خیر جو یہ کہتے ہیں نا کہ 12 ربیع الاول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم ولادت نہیں ہے, اس کی کیا دلیل ہے, تو ان سے آپ یہ پوچھا کریں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ یہ یوم ولادت ہے ان سے دلیل پوچھی جائے گی. ایک بھی صحیح حدیث پیش کر کے دکھا دیں جس میں آتا ہو کہ نبی کی وفات کب ہوئی ہے, 12 تاریخ ہوئی ہے. ایک بھی حدیث نہیں ہے. اتنا بڑا دعویٰ کر دیا, بات ختم ہو گئی. اب دکھائیں. اب یہ نہیں ہے, یہ دلیل نہیں ہوتی کہ فلانے نے فلاں کتاب میں یہ لکھا ہے کہ 12 تاریخ ہے, فلانے نے فلانے کتاب میں لکھا ہے کہ 12 تاریخ. تو کتاب میں لکھنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے بھائی. ایک صاحب سے میں نے کہا کہ یہ جو نماز جنازہ کے بعد تم اجتماعی دعا مانگتے ہو یہ درست نہیں ہے, اس کو چھوڑ دو. وہ مجھے کہنے لگے اس کی کیا دلیل ہے کہ نماز جنازہ کے بعد اجتماعی دعا نہیں ہے. میں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں بھی ثابت نہیں ہے کہ نماز جنازہ کے بعد مستقل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی ہو. انفرادی کا بھی ثبوت نہیں ہے, اجتماعی تو بہت دور کی بات. کہنے لگے نہیں ہے. یہ منع کہاں لکھ, منع کہاں ہے, کون سی کتاب میں منع ہے, کون سی حدیث میں ہے کہ نہیں کرو. میں نے کہا تو حدیث میں یہ نہیں ہوتا کہ یہ نہیں کرو, بس جو کرنے کا حکم دے دیا اس کے علاوہ کے بارے میں یہی ہے کہ اس میں اپنی طرف سے اضافہ نہ کرو. ایک چھوٹی سی بات کر کے آگے چلتا ہوں. دیکھو آج کل ایک مسجدوں میں ایک نیا حساب شروع ہو گیا ہے. امام صاحب کیا کرتے ہیں کہ جنازہ کا اعلان کر دیا کہ نماز کے بعد جنازہ ہوگا,
फिर उस जनाजे से पहले दुआ मांगना शुरू कर देते हैं। ये भी बहुत मस्जिदों में शुरू हो गया हिसाब किताब। एक मस्जिद में मैं जोहर की नमाज पढ़ता हूँ उमूमन, आते हुए जब जामिया से आ रहा होता हूँ तो जोहर मेरी रास्ते में होती है, तो वो वहाँ जनाजे बहुत आते हैं रोजाना। जब भी देखो नमाज पढ़ के, वो इमाम भी नहीं है, मौजिन साहब है वहाँ जो नमाज पढ़ाते हैं, नाइब इमाम, वो हर जनाजे से पहले दुआ मांग रहे होंगे, ऐ अल्लाह ये जो इंतकाल हो गया, ऐ अल्लाह इनकी मगफिरत कर दे। भाई जनाजा अल्लाह ने रखा क्यों है? इसलिए तो रखा है कि इनके लिए खड़े होकर उस मखसूस तरीके से दुआ मांगो, उसमें ताखीर हो रही है। और वो क्या है कि यहाँ उनका अपना प्रोग्राम चल रहा है, तो ये भी बिदत है। कहीं आपको नजर आए तो इमाम की इज्जत और एहतराम के साथ, तंज ना करें उसके ऊपर, इज्जत एहतराम के साथ उसको पर्ची पे लिख के भाग जाए वहां से, ये बता रहा हूं भाग जाए वहां से। क्योंकि इमाम, अल्लाह ना करे, मैंने अपने बाज़ लोगों से सुना है कि अगर वो पता चल गया ना कि आप हैं, क्योंकि बाज़ तो होते हैं मुतवाज़े, वो तो कहते हैं चलो इसने हमारी गलती पर मुत्तले किया, लेकिन बाज़ों की तबीयत में, क्योंकि हर तरह की दुनिया में लोग पाए जाते हैं, शरारत होती है, फिर वो आपको जुम्मे की नमाज में नहीं माफ करेगा। आप कहीं भी नजर आ गए ना, पूरा बयान आपके ऊपर हो जाएगा कि आजकल लोग आते हैं पर्ची पकड़ा के भाग जाते हैं, ऐसा भी होता है। फिर इमाम की और अजमत दिल में खराब होती है, उसी के पीछे नमाज भी पढ़ते हैं, फिर उसी की दिल में बुराई आए तो ये नमाज भी खराब होती है इससे इंसान की। तो इसलिए हमारे हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह फरमाते थे कि इमाम को किसी गलती पर मुतनब्बे करना हो, पहले तो उलमा से पूछ लो कि ये गलती है भी या नहीं है, ऐसा ना हो आप ही गलती पर हो। तो कहीं आप देखें कि इमाम साहब फर्ज नमाज के बाद जनाजे के लिए दुआएं करवा रहे हैं, अल्लाह इनकी मगफरत कर दे, ऐसे ऐसी दुआएं पूरे नाम ले लेके। मैं एक मस्जिद में नमाज पढ़ रहा था, अपनी जमात निकल गई मेरी, वो थोड़ा ग्रीन शेड था उनमें, तो हैदराबाद की बात है, तो मेरे साथ मेरा शागिर्द भी था, हमारी नमाज निकल गई, सफर में थे हमने, जब नमाज पढ़ रहे थे तो हमें इमाम साहब की दुआ की आवाज आ रही, ए अल्लाह सत्तार भाई की मगफिरत कर दे, इन्होंने इतने पंखे लगाए हैं मस्जिद में, ए अल्लाह गफ्फार भाई ने ये एसी उन्होंने लगवाया, इनकी मगफिरत कर दे, जो जो जिस जिसने जहां जहां लगवाया सबको हाईलाइट किया जा रहा। हमारे लिए नमाज में हंसी रोकना मुश्किल हो गया था, यार ये क्या, ये कोई प्रोग्राम चल रहा है, ये दुआ हो रही है, ये सियासत है, ये दुआओं में भी सियासतें चल रही हैं। तो अब क्या है कि जनाजा तगड़ा आ गया, तगड़ा जनाजा ना, जनाजे की भी दो किस्में होती हैं, ये गरीब गुरबा का, चलो अल्लाह मफरत कर दे, चलो बेटा सही काफी है हो जाएगी। एक है जरा कोई सेठ साहब का जनाजा है, जरा तगड़ा किस्म का जनाजा, फिर वो जनाजा तो अल्लाह ने तो सबका एक ही जैसा रखा है ना। अल्लाह ने जो मगफिरत की दुआ, अल्लाहुम्मा अग़फिर ली हय्यना व मय्यतना व शाहिदीना, वो तो सबका, और भी हदीस में दुआएं हैं, वो तो सबकी एक ही जैसी हैं। उसमें ये नहीं देखा जाता ये 20वें ग्रेड का ऑफिसर है या कोई चपड़ासी है, मोची है, सब इक्वलिटी, सब बराबर निजाम रखा अल्लाह ने। अब अगर इमाम साहब जनाजा पढ़ाएंगे जो चंदा दिया करते थे, तो उनका भी शरीयत में उनका भी वैसा ही है जो चंदा ना देने वाले का, कोई फर्क नहीं। तो अब इमाम साहब क्या करते हैं कि थोड़ा सा अपनी तरफ से तड़का लगाते हैं ताकि उसके लवाहिकीन को पता चले कि हमने भी देना है, ये सिलसिला हमारा खत्म नहीं होना चाहिए, वरना हमारा भी जो है ना वो होलसेल के हिसाब से हो जाएगा जनाजा। तो वो रिटेल प्राइस पे जनाजा पढ़वाने के लिए फिर इमाम साहब नमाज के बाद फिर लंबी लंबी दुआ मांगते, जनाजा रखा हुआ है, इस्लाम कह रहा है, शरीयत कह रही है कि जनाजे में ताखीर मत करो। नबी ने फरमाया हजरत अली से, तीन चीजों में ताखीर मत करो, उन तीन चीजों में एक क्या है, जनाजा। यहां तक कि सहाबा कराम की जब मैयत होती थी, इंतकाल होता था, बाज दफा नबी को इत्तला देने से पहले दफना दिया करते थे, क्योंकि रात को इंतकाल हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जगाएंगे तो नींद खराब होने का अंदेशा है, फजर तक इंतजार करेंगे तो जनाजे में ताखीर होगी, इसलिए रात ही को दफना दिया। हालांकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी पे जनाजा पढ़े कितनी बड़ी खैर और बरकत है, लेकिन सहाबा जानते थे कि ताखीर, ये थे सुन्नतों, असल सुन्नत पे हिर्स इसको कहते हैं। तो अब क्या है कि वो इमाम साहब का प्रोग्राम चलता है नमाज के बाद, या अल्लाह इनकी मगफरत कर दे, या अल्लाह, वो जनाजा पढ़ा हुआ है, वो कह रहा है भाई मगफरत के लिए अल्लाह ने जो तरीका बयान किया है जनाजे की दुआ, वो पढ़ो ना। तो जैसे नमाज जनाजा के बाद दुआ जायज नहीं है, बिदअत है, इसी तरह नमाज जनाजा से पहले भी नाजायज है। तो कहीं किसी मस्जिद में देखें, क्योंकि लोग कहते हैं कि आप खुद क्यों नहीं बता देते, याद रखो हर आदमी अपनी फील्ड को अच्छा समझ सही तरह समझता है। मौलवी साहब जब एक दूसरे मौलवी साहब को इस तरह की बातें शुरू कर दें तो फिर थोड़ा सा दिलों में कुछ खतरा होता है। तो इसलिए इसका बेहतरीन तरीका यह है, पर्ची लिखें और ऐसी जगह डाल के गायब हो जाएं वहां से।
राइटिंग से भी ना पकड़े जाएं, तो उससे फायदा होगा कि वो देखेंगे भाई जरा मैं इसकी तहकीक कर लूं क्या वाकई ऐसा है या नहीं। हर इंसान से खता हो सकती है, मैं किसी की तौहीन नहीं कर रहा, मुझसे भी गलतियां होती हैं बाज दफा, लोग मुझे बताते हैं, मैं देखता हूँ हाँ भाई अगर ये वाकई गलती है तो मैं उससे रुजू करता हूँ, नहीं होती तो बता देता हूँ भाई आपको गलत फहमी हुई है। तो कोई भी दुनिया में ऐसा नहीं है जो है वो दूध का धुला हुआ हो, उससे कोई खता ही ना हो सकती हो। तो किसी इमाम में ये गलती देखें तो तंज ना करें। हमारे यहाँ होता ये है कि जब कोई चीज सीखते हैं तो जाके फिर तंज शुरू कर देते हैं, वो ये कर रहे हैं, वो फलाने ने कहा था ये बिदअत है लिहाजा मौलवी बिदअती हैं। तो छोटी छोटी बातों पे बिदअती होने का फतवा ना लगाया करें, बस समझा दिया करें। और एक दफा समझा दें उसके बाद दोबारा ना छेड़ें। हमारे जिम्मे बात पहुंचाना है, मनवाना नहीं है। फितना वहां खड़ा होता है जहां मनवाने के लिए मुसल्लत हो जाते हैं। इमाम मान नहीं रहा फिर आप मनवा रहे हैं, फिर झगड़े, फिर कमेटियों में फसादात, फिर मस्जिदों में दो धड़े। ये वो इतना बुरा काम नहीं था, लेकिन ये धड़ेबंदियां उससे ज्यादा बुरा काम हो गया। तो आपने बात पहुंचा दी, आपका फर्ज अदा हो गया। मनवाना आपका काम नहीं है, मनवाना पुलिस का काम है। पुलिस क्यों है वो भाई, जब कोई नहीं मान रहा हो तो डंडे के जोर से समझाएगी वो, आप नहीं मनवा सकते। और अगर पुलिस नहीं मनवा रही तो आप पुलिस बनने की कोशिश ना करें, समझ रहे बात को। तो मैं ये कर रहा था, कहां से बात चल रही थी भाई, नहीं बारह रबीउल अव्वल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख पैदाइश नहीं है। अगर कोई कहता है तो कोई एक हदीस पेश करे, सही हदीस हो। ये ना हो कि फलाने ने लिखा है तो फलाने ने लिखा है तो डिमकाने ने लिखा है। तो वो मैं जनाजे की बात कर रहा था ना, जनाजे के बाद दुआ के बारे में बार बार कह रहे थे कि किसी ने लिखा है कि नाजायज है। मैंने कहा हां, तो कहने लगे किसने, मैंने कहा मैंने लिखा है, अभी थोड़ी देर पहले मैं घर में लिख के आ रहा हूं, छप भी जाएगा इंशाल्लाह, तो बस वो लिखा हुआ हो जाएगा। तो लिखा हुआ थोड़ी दलील होता है, कोई भी कुछ भी उठा के लिख ले। दलील तो ये होती है कि कुरान और सुन्नत से आइमाए मुज्तहिदीन जो कुरान और सुन्नत ही की तशरीह करने वाले हैं उनसे क्या साबित है। तो बाकी किसी ने भी कुछ उठा के लिख दिया तो वो उसकी कोई गारंटी नहीं है भाई, वो तो कोई भी कुछ लिख सकता है। तो कोई दलील नहीं है इसकी। और फलकियात की रूह से अगर देखा जाए, देखो आज इंटरनेट पे सर्च करो, आप इस्लामी तारीख से अपनी अंग्रेजी तारीख निकाल सकते हो, क्या ख्याल है भाई, दिन भी निकाल सकते हो तारीख भी निकाल सकते हो। बहुत ज्यादा फर्क आता है तो एक दिन का फर्क आ सकता है, इससे ज्यादा फर्क नहीं आता। जब आप इंटरनेट पे पुरानी तारीख डालेंगे ना अंग्रेजी, गूगल पे आज तजर्बा करके देखें और देखें कि ये तारीख के लिहाज से मेरे इस्लामी तारीख और मेरा दिन क्या बनता है, तो आपको बता देगा आपका दिन ये बनता है और आपकी इस्लामी तारीख, और वो बता देगा कि भाई ये एक दिन का फर्क इसमें हो सकता है। क्योंकि गूगल को उस वक्त नहीं पता था कि मुफ्ती मुनीर साहब ने क्या ऐलान किया था, चांद हुआ था कि नहीं हुआ था, गूगल कैलकुलेट करके बताता है बस। पिशावर में वो एक दिन पहले बताएगा अगर समझदार होगा, और कराची में एक दिन बाद बताएगा, लेकिन गूगल अभी इतनी समझ नहीं आई उसमें। हर चीज गूगल से पता चलती है सिवाय एक चीज के, वो तो याद है ना, वो नहीं पता चलती, वो किसी और वक्त दोबारा बताऊंगा, बक्का में। तो आप गूगल पे सर्च करें 12 रबीउल अव्वल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ईसवी तारीख है पैदाइश है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा जो किया है वो दिन पर पूरा इजमा है कि वो 9 ज़िलहिज थी, और दिन कौन सा था, जुमे का, 9 ज़िलहिज्जा जुमे का दिन। और अगले साल रबीउल अव्वल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ पीर के दिन। कोई रियाजीदान जरा कैलकुलेट करके देखे कि जिस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ उस साल जुमे 9 ज़िलहिज्जा पड़ रही थी जुमे का दिन। खैर इससे तो वफात का पता चलेगा, वफात का, विलादत का भी इसी तरह कैलकुलेट किया जा सकता है, ये तो वफात का पता चलेगा, अगले साल वफात हुई है ना आपकी, तो जिस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई है उस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जो विलादत हुई पीर का दिन था, और इस पर भी इत्तेफाक है कि महीना रबीउल अव्वल का था, तो आप जरा कैलकुलेट करके या किसी रियाजीदान से देखिए, पूछिए कि क्या रबीउल अव्वल में 12 तारीख को उस साल पीर का दिन बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा, तो वो आपको बताएगा कि मैच ही नहीं हो रहा है, बल्कि पीर का दिन या तो 8 तारीख को बैठ रहा है या 9 रबीउल अव्वल को बैठ रहा है। इसी वजह से मुहक्किक उलमा कहते हैं कि इस बात का ज्यादा इम्कान है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत 8 रबीउल अव्वल या 9 रबीउल अव्वल है, और उसमें भी 8 को ज्यादा तरजीह दी है।
लेकिन ये भी यकीनी नहीं है, इसलिए यकीनी नहीं है कि सहाबा कराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक चीज को नोट किया। आप हंसते थे तो आपके दांत कितने नजर आते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर कैसे खाया करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चला कैसे करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बालों की मांग कैसे निकाला करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर में कितने बाल सफेद हो गए थे। एक एक चीज नोट की और आगे उम्मत को बताई। तो सोचिए कि यौम विलादत और यौम वफात ना, या तो नोट नहीं किया, नोट किया तो आगे उम्मत को बताया नहीं। ये हो नहीं सकता कि नोट ना किया हो, ये मुमकिन नहीं है। इसलिए कि चलो विलादत में तो कह सकते हैं नोट नहीं किया, वफात का दिन तो मालूम होना चाहिए था ना, मालूम था मगर आगे नकल नहीं किया ताकि ये उम्मत बरसियां मनाना ना शुरू कर दे, क्योंकि विलादत के दिन से और वफात के दिन से कोई शरीयत का हुक्म मुताल्लिक नहीं है। इसलिए सहाबा कराम ने ना यौम विलादत की तारीख आगे उम्मत को बताई और ना यौम वफात की तारीख उम्मत को बताई। जानकर जैसे हजरत उमर ने वो सुलह हुदैबिया में जो दरख्त था ना वो जब कटवा दिया, तो बाज जो कमजोर ईमान वाले लोग थे जो इश्क में इश्क करते थे मगर इश्क का तरीका नहीं आता था, उन्होंने फिर एक दरख्त बनाया और उसको नाम दे दिया ये सुलह हुदैबिया वाला दरख्त है। तो बिल्कुल ऐसे ही है कि सहाबा कराम ने यौम विलादत नहीं बताया हमें, लेकिन क्या नतीजा निकला कि बिदतियों ने कुछ तो करना था ना, किसी दिन को सेलिब्रेट तो करना है, मनाना तो है, तो उन्होंने खुद से 12 तारीख को मुतय्यन करके मनाना शुरू कर दिया। जैसे ईसाई खुद इस बात का इतराफ करते हैं कि 25 दिसंबर हजरत ईसा का यौम विलादत नहीं है, ये ईसाई पादरियों ने अपनी किताबों में लिखा है, मगर दिन तो मनाना है ना उन्होंने, अमल से तो साबित नहीं करते कि हम ईसाई हैं। ईसाइयों की आज दाढ़ियां नहीं होती, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की दाढ़ी थी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिना और शराब के खिलाफ दावत लेकर आए थे, आज पूरा अमरीका शराब भी पी रहा है, जिना भी कर रहा है। तो जो अमली तो काम करने के थे हजरत ईसा की तालीमात में वो छोड़ दिए, हजरत ईसा के यौम विलादत मनाना शुरू कर दिया। तो ये सब उन लोगों के काम है जो अमल में किसी को फॉलो नहीं करते मगर दिन मना मना के खुशियां मनाते हैं। ईसाइयों के पास भी यौम विलादत महफूज नहीं था हजरत ईसा का, उन्होंने भी 25 दिसंबर मुतय्यन करके उसको मनाना शुरू कर दिया। और कमाल की बात है, ईसाइयों की जो असल ईद थी जो हजरत ईसा देके गए थे, उसका किसी ईसाइयों को भी पता ही नहीं है कि वो कौन सी थी। तो जिस तरह से रबीउल अव्वल 12 तारीख मनाई जा रही है, इससे भी ऐसा मालूम होता है कि कुछ वक्त के बाद इनको ये पता ही नहीं चलेगा कि असल ईदें कहां गायब हो गई। और जोशो खरोश इन लोगों में ईद उल फितर और ईद उल अजहा में इतना नहीं होता जितना इस बनाई हुई ईद में होता है। जो असल ईदें इस्लाम ने दी हैं उनमें ऐसा चरागा नहीं होता, उनमें इस तरह नहीं नाचते, मगर जो ईद नहीं दी उनमें इतना उसको सेलिब्रेट करते हैं कि असल ईदों में भी ऐसा नहीं होता। तो ये सारी बातें इस बात की अलामत है मेरे भाई, अल्लाह ताला ने हमें जो दीन दिया है। बाज़ लोग कहते हैं कि तुम लोग भी तो हजरत उमर का दिन मनाते हो और फलां के दिन मनाते हो, तो जो मनाते हैं भाई उनसे पूछो, हम तो नहीं मनाते। हम तो ना हजरत उमर का दिन मनाते हैं, ना उस्मान का दिन मनाते हैं, ना अली का दिन मनाते हैं रज़ी अल्लाह अन्हु, ना हजरत हुसैन का दिन मनाते हैं। हम कहते हैं हजरत उमर की तालीमात को फॉलो करो, हजरत उस्मान की को फॉलो करो, हजरत हुसैन को फॉलो करो, हजरत अली को फॉलो करो, उनके दिन मनाने की जरूरत नहीं है। तो इसलिए इस बारे में अपना अकीदा दुरुस्त करें। और एक बात ये कि देखो भाई, ये वक्त जरा मुझे बताएं, घड़ी, ये घड़ी थोड़ी आ गया है, क्या टाइम हो रहा है? 35 हो रहे हैं। अब इस दिन क्या होता है कि बहुत सारे लोग मनाने के मुख्तलिफ स्टाइल हैं लोगों के, कुछ तो ब्रेक डांस पे आ जाते हैं, नबी की याद में नाच रहे हैं, बाकायदा डांस हो रहा है, इतनी बड़ी बड़ी दाढ़ियां और पगड़ियां पहन के नाच रहे हैं, कुछ रो रहे हैं नबी की याद में, ऐसा रो रहे हैं खास तौर पे जब कैमरा सामने आता है तो बहुत ज्यादा रोते हैं, फिर वो बहुत ज्यादा रोते हैं। रोना धोना ये तन्हाई में अच्छा लगता है, मजमों में रोना धोना। हमारे हजरत एक शेर पढ़ा करते थे, अहलुल्लाह की आदत क्या होती है, दिन गुजारे साज में, रातें गुजारी सोज में, उम्र भर हम दिन में बुलबुल, शब में परवाना रहे। दिन गुजारी साज में, साज का मतलब खुशो खुर्रम, रातें सोजो गुदाज गम में, ये अहलुल्लाह की आदत है, लोगों के सामने मुस्कुराते चेहरों से।
और तन्हाइयों में अल्लाह के सामने रोने वाले। दिन गुजारे साज में, रातें गुजारी सोज में, उम्र भर हम दिन में बुलबुल, दिन में बुलबुल की तरह चहकते हैं खुश व खुर्रम, शब में परवाने की तरह आग के गिर्द, जैसे परवाने की सिर्फ एक चीज होती है आग मिल जाए जल जाएगा आग में, तो अहलुल्लाह क्या करते हैं तन्हाइयों में परवाने की तरह अल्लाह की जात के गिर्द घूमते हैं। वो जो मजमे में ज्यादा रो रहा है तन्हाइयों में नहीं रोता वो फ्रॉडी है, दो नंबर है। आर ये बात समझ गए ना कौन मुराद है? मजमे में, और याद रखो जो तन्हाई में जिक्र नहीं करता मजमे में बैठ बैठ के चीखता रहता है जिक्रुल्लाह, वो भी बिदती है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आखिरी उम्र में कुछ लोगों को मस्जिद में जोर से जिक्र करते हुए सुना, जत्था बना के बैठे हुए थे जिक्र कर रहे थे, हुआ हुआ लगे हुए थे। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास नाबीना हो गए थे, फरमाए किसकी आवाजें आ रही हैं? कहा जिक्र कर रहे हैं कुछ लोग। खादिम से कहा पत्थर उठा के दो, उठा के मारा उनको। बोला अभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ है और उन्होंने ये बिदतें शुरू कर दी, हमने नबी के वक्त में ये बिदत नहीं देखी। स्पीकर ऑन करके जिक्र हो रहे हैं, भाई अल्लाह को याद कर रहे हो या पब्लिक को परेशान कर रहे हो? अल्लाह को याद करो, तन्हाई में बैठ के अल्लाह का जिक्र करो, मस्जिद के कोने में बैठ जाओ, जितना मर्जी जिक्र करना है करो, किसने मना किया? आज बाज मस्जिदों में क्या होता है कि वो खास तौर पे रमजान के आखिरी रातों में वो सारे जत्थे बना के पूरे महल्ले वाले बैठे थे, हु हा जिक्र हो रहे हैं, क्या है ये कौन सा तरीका है जिक्र का? भाई कोई गैर मुस्लिम ये मंजर देख के इस्लाम कबूल करेगा? देखो नमाज को देख के बहुत से गैर मुस्लिमों ने इस्लाम कबूल किया, इतनी खूबसूरत इबादत है। रोजे को देख के बहुत से गैर मुस्लिमों ने इस्लाम कबूल किया, मगर ये इस तरह मुस्टंडों की तरह बैठा होगा ना, हुहा कर रहा होगा, वो कहेगा ये भी कुछ हमारे यहां कुछ होते हैं दीवाने, ये भी वही है। जो सुन्नत तरीका है और जो सूफिया किराम बाज दफा जरबे बताते हैं कि अल्लाह हू की जरबे लगाई जाए, वो जरबे बजात खुद मकसूद नहीं होती, वो क्या होता है अल्लाह का नाम दिल में बिठाने के लिए मश्क कराई जाती है, उसको सुन्नत नहीं समझा जाता। तो जब वो करार नसीब होता है तो वो छुड़वा देते हैं। उसमें भी ये जरूरी है कि अगर वो पब्लिक को इकट्ठा करके बाकायदा ऐलान करके मजलिस होगी तो वो भी बिदत बन जाएगी, वो भी बिदत बन जाएगी। एक साहब मेरे पास आए रमजान में कि मैं अपनी मस्जिद में खानकाह खोल रहा हूं। मैंने कहा जी माशाल्लाह आपको खिलाफत मिली, हाँ फलां से की ली, अच्छी बात। मैंने कहा क्या करेंगे? कह रहे मैं इस तरह लोगों को जमा करके हुआ जिक्र करवाऊंगा। मैंने कहा रहने दो भाई, आपको अल्लाह का वास्ता, हुआ का लोगों को बड़ा शौक है, पूरी पब्लिक इकट्ठी हो जाएगी। दुकानदारी ना चलाओ, लोगों की इसलाह करो भाई। खैर वो वाकई नेक आदमी थे तो मेरे मशवरे पर उन्होंने अमल किया। तो पूछने आ गए ना पहले कि एहतियातन में कोई ऐसा काम ना करूं जो शरीयत के खिलाफ चल जाए। इसलिए मेरे भाई अल्लाह के नबी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने लोगों को जिक्र नहीं करने दिया। अब कोई ये कहे कि देखो लोगों को जिक्र से रोक रहे हैं, ये जिक्र से नहीं रोक रहे, इस तरीके से जिक्र से रोक रहे हैं। मैंने एक बयान में कहा कि जो आमिलों के पास जाके जिक्र करते हैं ना, वो दिमागी तवाजुन खराब हो जाता है उनका थोड़े दिनों में। तो मेरे खिलाफ कमेंट्स आए फेसबुक पे कि ये लोगों को जिक्र से रोक रहा है और ये इसने दावा किया कि जिक्र करने से इंसान पागल हो जाता है, हालांकि कुरान में तो जगह जगह जिक्र करने का हुक्म है, कुरान में जगह जगह जिक्र करने का हुक्म है, मगर कुरान में ये कहीं नहीं कहा कि जब ये जो हम जिक्र का हुक्म दे रहे हैं इसके लिए फला पीर साहब के पास जाओ और उनकी मजलिस में बैठ के यूं यूं सर हिलाओ और जत्थे बना के करो, ये कहां लिखा है कुरान में? और फला के मशवरे पे करो, ये कहां लिखा है कुरान में? भाई ये जो रूहानी पीर है इनकी बात कर रहा हूं, रूहानी इलाज वाले पीर जो हमारे मशाइख बुजुर्ग हैं, वो जो जिक्र बताते हैं वो तो हर एक की हालत को देख के कि भाई ये इसको इस जिक्र से फायदा होगा, इसमें अल्लाह की मोहब्बत आएगी, इसको इस जिक्र से अल्लाह की मोहब्बत, जिन चुड़ैल भगाने के लिए नहीं होते वो अल्लाह की मोहब्बत पैदा करने के लिए होते हैं, वो हर एक के हालात के लिहाज से मुख्तलिफ हो सकते हैं। लेकिन ये जो जिन्नात भगाने वाले लोग जो जिक्र कराते हैं ये सब दिमागी तवाजुन की खराबी है। और याद रखो किसी के कब्जे में जिन नहीं होता, ये फलसफा ही गलत है, जिन्नात को कब्जे में करना मुमकिन नहीं है, जिन्नात ने इन आमिलों को कब्जे में किया हुआ होता है, ये बात कुरान से साबित है। ये मेरा मौजू नहीं है, मैं फिर किसी और वक्त बताऊंगा इंशाल्लाह इस पर। ये जो लोग कहते हैं इन्होंने जिन्नात 10,000 जिन्नात काबू में, झूठ बोल रहा है, बकवास कर रहा है, उल्लू बना रहा है आपको, एक जिन भी इसने काबू में नहीं किया हुआ।
और ये जो लोगों को कहता है ना, तुम नाम बताओ, अपनी माँ का नाम बताओ, फिर यूं इश्तिहारे लड़ाता है, फिर कहता है वो फलां पे ये, किसी के बाप को भी पता नहीं चलता कि किसी की माँ का नाम से और बाप के नाम से कि किस पर कितने जिन्न आते हैं। डॉक्टर आपकी बीमारी बता सकता है आपके नाम और आपके अब्बा के नाम से? ये बड़े बेगैरत होते हैं, बेशरम होते हैं, इन्होंने पहले से उस मरीज से ताल्लुकात होते हैं, इनको पता होता है वो क्या कर रहा है, तो वो आपको बेवकूफ बना देते हैं उसके बारे में। किसी को नहीं पता चलता कि किसकी अम्मा का नाम क्या, अब्बा। मेरे पास लोग भेजते हैं, मेरी अम्मी का नाम है, मेरे चाचे का नाम, मेरे मामा। मैंने कहा पता नहीं क्यों अपने चाचे पूरे खानदान का नाम, कह रहे आप बता दें हम पे किसने क्या किया है। भाई तू अपने चाचे का नाम मुझे क्यों बता रहा है, मामू का नाम मुझे क्यों बता रहा है, कह रहे आप बता दें। मैंने कहा कोई भी नहीं बता सकता किसने क्या किया हुआ है, ये झूठ है, लोगों को उल्लू बनाने की बातें हैं। भाई अपने आप को बचाओ इन बेवकूफों से। ये अपनी बीवी के बारे में नहीं बता सकते कि वो इस वक्त कहां है, इनकी बीवियां घरों से भागती हैं, इनको थोड़ी पता होता है। जिनकी बीवियां भागी हुई है वो इनके पास जा रहे हैं कि मेरी बीवी कहां भाग के गई है, जरा कुछ निकालो। ये नहीं पूछते कि तेरी जो भागी हुई है वो पकड़ाई में आई अब तक। बाज दफा इनकी बातें सच निकल जाती हैं, उससे लोग धोखे में आते हैं। याद रखो जो आमिल कहे ना तुम्हारी बीवी फला जगह है, समझ लो कि ये इसने अमल से नहीं बताया, इसके तुम्हारी बीवी से ताल्लुकात हैं, इसको पता है कि वो वहां बैठी हुई है वो, या किसी ऐसी औरत से ताल्लुकात है जो आपकी बीवी पे नजर रखी हुई है, उसने पहले इसको इन्फॉर्म कर दिया कि वो भागने वाली है, लिहाजा जब ये बंदा आएगा तो इसको बता देना, जब तुम सच बताओगे ये तुम पर और एतमाद करके तुम्हारे हाथ पांव चूमना शुरू कर देगा। सब फ्रॉड है। और बार बार बता दूं, ये रूहानी वाले चाहे देवबंदी हो, चाहे बरेलवी हो, चाहे अहले हदीस हो, चाहे किसी बड़े बुजुर्ग के खलीफा हो, ये सारे फ्रॉडी हैं, सारे फ्रॉडी हैं। इसलिए मुझे ये ना कहा करो कि वो फला इदारे के मुफ्ती हैं, वो फला इदारे में बुजुर्ग हैं, आप उनको कह रहे हो, सब एक जैसे हैं। रूहानी इलाज के नाम पे जितने रिसाले निकल रहे हैं सब टोपी ड्रामा है, कोई हकीकत नहीं है इनकी। और याद रखो बड़े बड़े मुफ्ती हैं जो लोगों को उल्लू बना रहे हैं, वो मुफ्ती हैं नहीं, नाम के साथ मुफ्ती लगा ली है उनके। मुफ्ती के पास इतना टाइम कहां होता है। मेरे पास कल एक साहब आए कि सर्वाइकल पेन है और यूं बहुत दिनों से, तो हमारे करीब में एक आमिल साहब हैं, आजकल वो मुफ्ती भी हैं, वो बहुत दमदरूद कर रहे हैं। उन्होंने मेरा बनियान सूंघ के बताया कि आप पर किसी ने कुछ किया हुआ है। मैंने कहा किसी के पजामे और बनियान से जिन्नात का कोई ताल्लुक? बोलो भाई, किसी के पजामे से और बनियान से नहीं पता चलता कि किस पर क्या जिन है, ये झूठ बकवास कर रहा है। कह रहे नहीं आप इतने बड़े बुजुर्ग को ऐसा, मैंने कहा वो बुजुर्ग नहीं है, उल्लू का पट्टा है, और कितनी गालियां दिलवाओगे मुझसे भाई, झूठ बोल रहा है। क्या करूं, अफसोस इस पर होता है कि बेड़ा गर्क कर दिया इन्होंने लोगों का, और मेरे बयान सुन के फिर जा रहा होता है उसके पास। कह रहे नहीं मैंने 6 आदमियों को दिखाया, सबने कहा है, सबने झूठ बोला है, कोई कुछ नहीं। अगर है जिन तो आयतल कुर्सी पढ़ो, खुद पढ़ लो, इमाम साहब से पढ़वा के दम करवा लो, किसी भी वही फायदा होगा, इनके पास कुछ भी नहीं है। बाद ये कहते हैं कि कुरान से हम इलाज कर रहे हैं, वो भी झूठ बोलते हैं। कुरान के नाम पे सीढ़ियां चल रही हैं, वो भी झूठ है। कुरान से वो जादू कर रहे हैं हकीकत में। याद रखो जैसे कुरान से जादू उतरता है, कुरान से जादू चढ़ता भी है। कुरान एक सीढ़ी आई भी है, क्योंकि इस आदमी ने लोगों को बहुत उल्लू बनाया हुआ है, और कहते हैं तबलीग के बहुत बड़े कोई अकाबिर रही है। तबलीग वाले ये काम नहीं करते, और अगर तबलीग के कोई अकाबिर है तो खुदा की कसम वो भी फ्रॉडी है, वो भी फ्रॉडी है। तबलीग वालों को उसने बेवकूफ बना के वहां तक पहुंच गया। वो क्या है, कुरान की सीढ़ियां तकसीम की हुई हैं कि जनाब वो ये आयतें इतनी दफा सुनेंगे तो जिन उतरेगा। हालांकि उससे क्या हो रहा है कि जब आप एक दिमाग में तसव्वुर रख के 1-1.5 घंटे तक वो सुनते हो तो आप पे असरात होना शुरू हो जाते हैं, उल्टियां होती हैं। वो उल्टियां होना आप इसकी अलामत है कि आप पे जादू चढ़ रहा है। वो बेचारा मरीज समझ रहा होता है कि मुझ पर जादू उतर रहा है। तो सब उल्लू बनाने वाली बातें हैं, किसी को नहीं माना करो। कोई करता है ना ये बनियान देख के, पजामे देख के बता रहे मेरे पास लेकर आओ, तो बचाओ अपने आप को इन चीजों से। अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, फरमा बरदारी करो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब जादू हुआ था, अल्लाह ने सूरह फलक सूरह नास इसीलिए नाजिल की ताकि आपकी उम्मत को ये तोहफा मिले और किसी फलीते फलीते के पास जाने की जरूरत ना पड़े तुम्हें। ये आयतल कुर्सी पढ़ो, कुल अल्लाह पढ़ो, ये अपने ऊपर दम करो और किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है। जब इन चीजों को छोड़ोगे अल्लाह उसके रसूल की इताअत को, तो अल्लाह तुम्हें फिर इन लोगों में उलझाएगा, वो शैतान तुम्हें इन चीजों में डालेगा। फिर बात को खत्म करता हूं, ये जब आमिलों का नाम आता है तो मेरा दिमाग फिर, क्योंकि मैं अपने रिश्तेदारों को देख रहा हूं, वो जा रहे हैं, सगे चाचे सगे मामू जा रहे हैं। एक दिन मेरे सगे रिश्तेदार ने कहा, बहुत करीबी हैं, मुमकिन है बयान सुने तो गुस्सा हो, इसलिए नाम नहीं ले रहा उनका। उन्होंने कहा वो आपके फलाने करीबी बुजुर्ग ने
फलाने की जिन के जरिए ऑपरेशन करवा के पथरी निकाली। मैंने कहा नहीं निकाली, झूठ बोल रहा है वो। जिन के जरिए किसी के गुर्दे की पथरी निकालना किसी के बाप में दम नहीं है, खुदा की कसम। ऑपरेशन करना जिन के जरिए, वो कह रहे हैं जिन्नात तो कर सकते। मैंने कहा कर सकते हैं, इसके मशवरे पे नहीं कर सकते। मैंने कहा ये मेरा मोबाइल प्रोफाइल पर है, उसको बोलो जिन्नात के जरिए इसको साइलेंट पे कर दे, यहां पे मैं बैठा हुआ हूं, नहीं करके दिखा सकता। जो जिन मोबाइल को साइलेंट पे ना कर सके वो ऑपरेशन कहां से करेगा? डॉक्टर बनने के लिए तो बहुत बड़ा इंजीनियर होना चाहिए। और याद रखो ये जो वाकयात होते हैं ना, यूं कर दिया, ये सब शोबदे होते हैं, नजर के धोखे होते हैं। नजर का धोखा एक बाकायदा फन है, ये सीखा जाता है। देख नहीं रहे यूट्यूब पे आजकल कैसे मैजिक शो आ रहे हैं, जनाब उससे रुमाल से कबूतर बना के निकाल देता है, तो वो नजर का धोखा होता है। तो इनके पास भी नजर के मिसमेरिज्म होता है, नजर के धोखे होते हैं। बाज दफा ये बता देते हैं आपकी जेब में क्या है, बाज दफा बता देते हैं, दिमाग पढ़ लेते हैं बाज दफा मिसमेरिज्म करके, लेकिन इससे कुछ भी नहीं होता। बता दिया तो क्या है जेब में, देख के बता दो जेब में क्या है। इससे ना इसको कोई आपकी बिगड़ी बना सकेगा ये, ना आपका कोई नुकसान पहुंचा सकेगा। और इन लोगों का बुजुर्गी से कोई ताल्लुक नहीं होता, ये बुजुर्ग बन के बैठे हुए होते हैं उल्लू बनाने के लिए लोगों को। चीख चीख के थक गए मगर अपने मौलवियों की समझ में नहीं आ रहा बाकी। फिर कोई देखता हूं कोई बहुत बड़े मौलवी साहब जाके किसी फ्रॉडी से बैत हो जाते हैं जाके। दारुल उलूम कुरंगी के मुफ्ती जामेतुर रशीद के उस्ताद, वो ऐसे रूहानी आमिलों के हाथ से बैत हैं। हालांकि दारुल उलूम हमारे लिए नजर में काबिल एहतराम इदारा है, उनके उलमा हमारे अकाबिर हैं, मगर वो आलिम भी अगर किसी फ्रॉडी के हाथ पे रूहानी के हाथ से बैत होगा तो याद रखो मैं फिर भी उस रूहानी को नहीं मांगूंगा। मैं कहूंगा कि ये रूहानी इतना बड़ा फ्रॉडी है कि इसने ऐसी चाल चली है कि इसने इतने बड़े आलिम को बेवकूफ बना दिया। एक साहब मेरे पास आए, बस आखिरी बात करके बयान खत्म करता हूं, कहने लगे कि ये जो है ना वो फलाना आमिल जिसको आप फ्रॉडी कहते हैं उसके हाथ पे तो शेखुल हदीस बैत हैं। मैंने कहा इस शेखुल हदीस के बैत होने से मैं ये नहीं कहूंगा कि वो फ्रॉडी नहीं है, मैं ये कहूंगा वो इतना बड़ा फ्रॉडी है कि उसने शेखुल हदीस को भी बेवकूफ बना दिया। ये फॉर्मूला याद रहेगा, जब किसी बड़े बुजुर्ग को देखो ना इस रूहानी के हाथ में बैत हो रहा है जो तुम्हें बैठ के जिक्र करा रहा है और कह रहे इससे तुम्हारे जिन्ना और सारे मसाइल हल हो जाएंगे, जो तुम्हें जिक्र करा रहा है ना अल्लाह की मोहब्बत पैदा कराने के लिए, बस वो तो अल्लाह वाला है। और जो तुम्हें करा रहा ना ये मेरे सामने बैठ के ये घुमा ले इससे तेरी बेटी की शादी हो जाएगी, तो उसकी महफिल में अगर कोई बहुत बड़ा शेखुल हदीस बैठ रहा है तो उस रूहानी पीर से फिर भी मुतासर होने की जरूरत नहीं है। बोलो ये इतना बड़ा फंकार है कि इसने इतने बड़े बुजुर्ग को भी बेवकूफ बना दिया। बुजुर्गी अलग चीज है, हमाकत अलग चीज है। बाज नेक होते हैं मगर अहमक होते हैं, और बाज नेक नहीं होते मगर अकलमंद होते हैं। इस पर एक वाकया भी सुनाऊंगा। एक बहुत बड़े आमिल ने एक ऐसे आदमी को जो अपने आप को नेक भी नहीं कहता उसको बेवकूफ बनाने की कोशिश की, उसने पकड़ लिया उसको कि तू उल्लू बना रहे हैं हमें, और जो बुजुर्ग बैठे हुए थे वो बन गए। दिमाग की सलाहियत एक अलग चीज है, नेकी एक अलग चीज है। हर जहीन नेक नहीं होता, और हर जो है ना बेवकूफ, हर गुनाहगार बेवकूफ नहीं होता। तो अकल होनी चाहिए इन कमबख्तों को पकड़ने के लिए। बनियान सूंघ रहा है, पजामे सूंघ रहा है तुम्हारे, बोले तू क्यों सूंघ रहा है मेरा बनियान, शर्म नहीं आती तुझे? अल्लाह ताला हिदायत अता फरमाए। फिर इंशाल्लाह एक वाकया सुनाऊंगा बयान के बाद, अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए।